lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. आप एक बार मेरे चैनल पे जाके देख लो, चैनल पे लिंक है, वीडियो को स्टार्ट करने के लिए। आप तो ये ना स्क्रीन चालू होगी भाई। भाई वो उस बार देखिए कॉर्पोरेट में। I heard the heavens crying above me. They gained an angel. I lost a friend. I felt like dying again. आप पहले देखो अपना स्क्रीन चालू हो गया। Instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. भाई आप पहले देखो स्क्रीन चालू हो गया। हाय लिख दो सारे एक बार ये। My best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven
and found my bones, and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend at 23. She left her body in Harvard above me. Organize. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like a fire above me for now. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. My best friend at 23, she left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone.
best friend to 23. She left her body in Harvard above me. Best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel. I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for now. Now you're gone. I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend. Best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone. I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above. तो स्वागत है सभी लोगों का यार स्ट्रीम पे। मैं हूँ लोन लेवल वाईटी एज एयर सन गेमिंग और आज का मैं हूँ आपको लोगों का कास्टर। मेरी आवाज बहुत सही आ रही है आप लोगों का?
तो यार गाइस एक मैच आज जो फाइनल का मैच है, आप लोगों को बाकी तो मैच देखने को नहीं मिले, लेकिन आज एक मैच जो स्ट्रीम हो रहा है, जो हम लोग ऑनलाइन स्ट्रीम कर रहे हैं वैलोरेंट का, तो मैं तो बाहर हो चुका हूँ टूर्नामेंट से, लेकिन मैं कर रहा हूँ आज कास्टिंग। और दो टीम है, एक तरफ आप देख सकते हैं अटैकर्स की टीम और डिफेंडर्स की टीम, और मैं यहाँ पे ऑब्जर्वर में हूँ। और टीम सीएस वर्सेस मैकेनिकल है शायद जहाँ तक, या फिर इनका नाम क्या है, एक का नाम है क्लाउड नाइन, एक का नाम है अपना द बॉयज। तो कौन सी टीम कौन सी जो आप लोगों को पता होगा, ऐसा तो नहीं पता होगा तो अभी देखते रहिए कौन सा प्लेयर क्या लेने वाला है, मेरे को भी कुछ नहीं पता। सब लोग बस मजे लो स्ट्रीम के, और चलो थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि एक आध प्लेयर के मैच वगैरह वैसे कुछ एग्जाम वगैरह है, तो स्टार्टिंग होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। बहुत ही जल्दी हम सब स्टार्ट करेंगे, 15 मिनट ऑलरेडी डिले चल रहा है और स्ट्रीम थोड़ी सी डिले, तो गाइस हो सकता है कि आप लोगों को मेरी बातें बहुत लेट पहुंचे, तो बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस बात का। सो लॉन्ग टू स्टार्ट हो यार, ब्रो बहुत जल्दी स्टार्ट कर रहे हैं, अभी थोड़ा सा बंदों के साथ थोड़ा इशू है, थोड़ा सा हो जाता है आगे पीछे, बट जल्दी जल्दी स्टार्ट कर रहे हैं। कितने स्टार्ट रहा मैच गाइस, कॉल आ चुकी है हमारे पास ऑफिशियल की तरफ से, मैच सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट में स्टार्ट होने वाला है, और 5 से 6 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगी अभी, और बस अब स्टार्ट करेंगे फटाफट से। सभी लोग जो लोग भी वेट कर रहे हैं, आप लोगों को यार बहुत मैं माफी मांगना चाहूंगा, स्टार्ट कर रहे हैं। थोड़ा सा मैं अभी फोन पे ही हूँ अपने ऑफिशियल्स के साथ, जहाँ से ये मैच हो रहा है गाइस, अजमेर से मैच हो रहा है, स्ट्रीम ही हो रही है जयपुर से, और ये चैनल पे पहली बार मैं कास्टिंग कर रहा हूँ, और वो भी अकेले, मैंने कभी अकेले कभी कास्टिंग नहीं करी, कास्टिंग करी है लेकिन ऐसे कभी अकेले नहीं करी, मेरे साथ कोई ना कोई जरूर बन जाएगा। बाप रे की जोर से आवाज है इसमें, चलो ठीक है, आवाज सब बढ़िया आ रही है। हाँ थोड़ी सी देर आप लोग वेट करिए, चाहे तो आप लोग अपने म्यूजिक व्यूजिक सुनिए साइड में, ऐसे स्टार्ट होता है, मैं आप सबको बताता हूँ क्या टीम रहेगा, कौन सी टीम प्लेयर क्या ले रहे हैं। तो पहला मैच है बाइंड, बेस्ट ऑफ थ्री का गेम होगा, ये फाइनल है और ये कॉलेज की तरफ से एक हो रहा है, कॉलेज है GECA जो अजमेर के कॉलेज है, आप लोग शायद आधे से वहीं से होंगे, तो सब लोग जानते होंगे इस कॉलेज के बारे में, जो लोग नहीं है, जो मेरिट ऑडियंस आ रही है या फिर जो नई ऑडियंस जुड़ रही है उसके लिए बता देता हूँ, प्लीज मेरे से ये मत पूछना ये GECA का फुल फॉर्म क्या होती है, बिकॉज मेरे को नहीं पता है, मैं मजाक सेट की बात करूँ तो, और बाकी चलो जो भी होता है बताता हूँ मैं। ये क्या हुआ, कुछ तो लोचा हुआ है, मैं नहीं जानता है क्यों हुआ है, जो कुछ भी होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ, क्योंकि ये चलता रहता होता रहता है, मैं स्टार्ट होने में टाइम भी थोड़ा। थोड़ा सा वेट करिए, मैं एक बार ऑफिशियल से पूछता हूँ क्या सीन है, आप लोग जब तक स्टार्टिंग का मजा लीजिए, जो भी गाने वाने चल रहे थे सुनो, मैं पूछता हूँ और क्या सीन है फिर बताता हूँ, और जैसे ही स्टार्ट होता है हम स्टार्ट करेंगे, सब लोग जुड़े रहिएगा, कोई भी जाइएगा मत। Lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones. Gave me comfort when I feel alone. Now you're gone. I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. Crying about me, they gained an angel. I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Fell
burn like the fire, burn me for now. You're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Dying alone, I lost my best friend. इंजीनियरिंग ऑफ कॉलेज गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज ऑफ अजमेर। अच्छा अच्छा ईईसी। ओए बढ़िया यार, कितने बजे स्टार्ट होगा यार? गाइस थोड़ा क्या है, एक आध बंदे भी गए हुए इधर उधर, थोड़ा सा हो जाता है आगे पीछे, इसलिए एक डीएम आप लोगों ने चला दिया। तो ये है हमारे घर के सरी बंदे, देख लीजिए आप लोग, ये देखिए इतने सारे बंदे ऊपर, मैप देख सकते हैं आप, काफी अच्छी बेहतरीन। इन लोगों की भी प्रैक्टिस मैच चल रहा है, थोड़ा सा प्रैक्टिस प्रैक्टिस का सीन चल रहा है। ये हम लोग आप लोगों को दिखा देते हैं, ये जब तक देखा मरे लो फिर उसका स्टार्ट मैच बहुत जल्दी स्टार्ट रहेगा। और मेरे को देखो सही बताऊँ तो मैंने पहले कभी किया नहीं, ये कैसे चेंज किया है, क्या होता है, मेरे को आइडिया है नहीं। हाँ ये व्यू चेंज, ये ऐसे व्यू है, स्ट्रीम थोड़ा किल है तो लोगों को ये अभी स्टार्ट हुआ लोग ये देख लो। या फिर छोटा भीम खेल रहे हैं यार सबको भाई, छोटा भीम काफ़ी अच्छा खेल रहा है भाई। और लाला जी करने किसी का नाम है तो उल्टा देते लोग अपने नाराज होते हैं, क्योंकि कास्ट करके यही तो फायदा है। तो यार टोटल मौसी भी है क्या भाई? यहाँ तो पूरी छोटा क्योंकि पूरी पूरी पार्टी है, लेकिन राजू नहीं है तो चोटी का। और भाई क्या वन टैप दिया है भाई, भाई बहुत ही बढ़िया मागा मागा तो। और चलिए देखते हैं, अरे अरे अरे, अरे। बढ़िया बढ़िया, बात सुनिए अगली कनेक्टेड बंद आ चुके हैं धीरे धीरे कर करके छोटा भीम का काफी अच्छा गेम प्ले है और इनके जीतने की चांसेस भी ज्यादा अच्छी लगेगी। लाला कौन बंटी कौन है भाई? मैं आपको एक बात बताता हूँ, थोड़ा सा ऐसा है कि मैं प्लेयरों को नहीं जानता हूँ, लाइक अपना जानकारी कॉलेज वाले बच्चे हैं जानकारी है, और मैं तो उनसे बातचीत के लिए बुलाया गया। तो होपफुली आप लोगों को अगर जानना है तब उनको पर्सनली मैसेज करिए, पर्सनली काफ़ी दिन के बारे में मुझे पता चल जाएगा, उनके बारे में आपको बताता हूँ। एक कॉलेज का एक टूर्नामेंट है जो यहाँ पे स्ट्रीम हो रहा है और मैं उसको पास कर रहा हूँ। बच्चों के बारे में देखना होता है, अजमेर का कॉलेज है, उसका नाम है जी उसकी प्रोग्राम बाइट लिखे ऊपर गवर्नमेंट कॉलेज इंजीनियरिंग कॉलेज ऑफ अजमेर। यहाँ पे ऑफिशियली मैच हो रहा है और इन ऑफिस
के लिए फाइनल से यार दो टीमों के बीच में टीम वो नाम बंदा बॉयज है तक लाओ भाई ये टीमों का भी प्रैक्टिस में चल रहा है क्योंकि एक प्लेयर गायब है उसके आते से हम लोग चालू कर देंगे पूरा पूरा मैच ऑफ थ्री का गेम होगा तीन हम लोग मैच खेलेंगे फिर टॉप का देख सकते हैं कौन चल रहा है मैच चल रहा है भाई मैच खेल रहा है काफी बढ़िया नाम है चलेंगे और देखते हैं हम लोग माहौल बनाते हैं ऊपर चलते हैं यहाँ देखते हैं वन वी वन में सातू के अरे भाई सर कोई बात नहीं बहुत बढ़िया गेम प्ले चल रहा है कैंपिंग मैच तो काफी टूर्नामेंट में टीम काफी सारी थी एक एक टीम में मैं भी खेला था लेकिन मार चुका लेकिन आप फाइनल भी देख छोटा भी अच्छा खेल रहा है यहाँ से ऊपर सात जा रहा था जैसे क्या वो देख सकते हैं वो फाइट हो रही है वहाँ पे भाई बन टैप चल रहा है यहाँ से बन टैप से बोली बात होती स्क्रीन वाली याद दिलाते हुए यहाँ पे क्या ही बेहतर है गेम अभी तो सिर्फ काइंड ऑफ डीएम तो ऐसे हम लोग का पता ही चलेगा धीरे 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 स्टार्ट करेंगे इसको मतलब मैं चालू होने में ज़्यादा देर नहीं है इसे दो पाँच मिनट और फिर मतलब डीएम के बाद चालू हो जाएगा गेम एंड स्ट्रीम डिले है तो कोई भी मत सोचेगा यार बात सुमी होगी बात सुमी भी अच्छी ओवन भाई भी क्या तो देखा भाई बात सुमी तो अभी ऐसी नॉर्मल प्राइवेट टीम में कोई प्लेयर नहीं या हमारे साथ है ये ऑफिशियल में हो गया हमारे साथ जो वो करते सबसे करें उनको मिस हुआ यहाँ पे शॉट है अभी से पिक किया है यहाँ पे एलबी ने बहुत बढ़िया शॉट निकाला है एलबी की तरफ से काफी बेहतरीन गेम देखने को मिल रहा है एलबी जोरो की बढ़िया खेलते हुए जोरो का गेम तो काफी बेहतरीन है यहाँ पे ऑफ से पिक करने की कोशिश मिस किया शॉट ही से पिक निकालने की कोशिश लेकिन कुछ नहीं कर पाया एलबी माइक की बहुत बढ़िया खेलते हुए ऑपरेटर ऑफ ओनली प्रैक्टिस चल रही है हैंड निकालना पड़ेगा बहुत ही बेहतरीन गेम जोरो का गेम प्ले कर रही है जोरदार तरीके से चल रहा है हेड करने की कोशिश मिस किया पोजीशन गेन करने की कोशिश करी यहाँ पे बैक चेक को चेक किया बहुत ही काफी अच्छा निकाला 30 एचपी में भी काफी अच्छा क्लच किया है स्लो खेलना चाह रहा है थोड़ा सामने बात सुनी बेफिर है लाइक गेम प्रेसर अरे रहने लाइक भाई मैं गेम प्ले तो मैं कर रहा हूँ भाई बस मैं तो कास्टिंग कर रहा हूँ बात से भी कहाँ है टैब दबाओ बात से भी करना दबाता हूँ देखो टैब ये रहा बात से भी 11 किल के साथ 16 डेथ और मैक्स यहाँ पे बाकी इतने पे लीड करना है पूरी टीम को और पूरे गेम को पूरा डोमिनेट कर रखा है उन्होंने ऑपरेटर बहुत चल रहे हैं यहाँ पे दो बंदे ऑपरेटर चला रहे हैं अब हाँ दो बंदे ऑपरेटर चला रहे हैं बात से भी अब ऑपरेटर पे आ चुके हैं प्रैक्टिस काफी चल रही है बंदों की काफी शानदार गेम जाने वाला है जहाँ तक मुझे लग रहा है दोनों ही टीमें टक्कर के मैं आप लोगों को बताता हूँ जहाँ तक मुझे पता चला है ऑफिशियल की तरह लेट हो गई लेट तो है थोड़ा सा ये शानदार कोशिश थी बट छोटा भी अड्डू खाते जोर से बदल मारते हुए यहाँ पे एक निकाल रहे हैं यहाँ पे लोग ने भाई माइकी ने जोरों को मारा दोनों एक ही टीम के यहाँ पे उनको लगता है नाम से थोड़ा कम बोलूंगा आप लोग मैच ज्यादा एंजॉय करिए मैं तो यहाँ पे ऐसा लगेगा कि बोलना चाहिए बस वहां बोलने वाला हूँ आप मैच ने यहाँ पे एक निकाल लिया है एक किल बचा है मैक्स का और जीजी कर दिया है यहाँ पे मैक्स ने भाई डोमिनेटिंग बहुत ज्यादा अच्छा डोमिनेट किया है मैक्स ने छोटा गेम और मैक्स काफी बढ़िया जोरो एंड माइक का गेम प्ले भी बहुत बेहतरीन था मैच एकदम मुकाबले का होने वाला है बॉयज वर्सेस क्लाउड 9 और बहुत ही जल्दी मैच स्टार्ट करेंगे ज्यादा मेरे को लगता नहीं है देर लग होने वाली है आ चुके हैं वहां पे सारा बंदे यहाँ पे मेरे को लगता है ये बनी भी आ चुके होंगे एक प्लेयर गया हुआ है उसके बाद ये जल्दी से जल्दी इसको चालू करेंगे गेम को बंदे ही पूछते हुए कितनी देर ब्रो कोशिश तो यही रहेगी यार बहुत ही जल्दी बस चालू करें इसको गेम को क्योंकि काफी ज्यादा टाइम हो चुका है स्ट्रीम को चालू आधा घंटा हो चुका है लेकिन अभी तक गेम चालू नहीं हो पाया
बातसुमी सर को दिखाओ, बातसुमी सर को, यार बातसुमी सर को दिखाने में थोड़ा सा लेट हो गया, बातसुमी सर को दिखाई नहीं, भाई जल्दी करो भाई अभी। कोई नहीं, इंदुमती आ चुकी है। एक और डीएम चलाया भाई, एक और डीएम, पता नहीं क्या हो रहा है यहाँ पे। और हम बातसुमी सर को दिखाएंगे यार, पब्लिक डिमांड कर रही है बिल्कुल। आप इस मैच में बातसुमी दिखाएंगे, स्ट्रीम डिले है तो आपका मैसेज जल्दी आ जाता है, लेकिन जब तक बात ही निकल, मतलब स्ट्रीम थोड़ा सा लेट, मतलब आपका मैसेज भी थोड़ा सा लेट आता है। और अभी अब इस बार हम बातसुमी जी को दिखाएंगे, बातसुमी जी को कहां है बातसुमी। तो बातसुमी इस बार भी ओमेन है, हम ओमेन को ढूंढते हैं, वेयर इज दी ओमेन, ओमेन भाई कहां है, ओमेन तो बड़ी सी है, यहां पे शेरिफ की स्किन के साथ कोशिश करी जा रही है, बट टैग नहीं कनेक्ट कर पाए, कोई बात नहीं, काफी अच्छी कोशिश थी। मैक्स यहाँ पे अभी अच्छा खेलते हुए यूनिक बन के, बहुत बेहतरीन कोशिश। इंदुमती अभी एफके हैं, बातसुमी एफके, बातसुमी को पिक निकाला, एल भी जोरो काफी बढ़िया खेलते हुए, छोटा भीम अभी भी कौन लीड कर रहा है हमारे, हमारे बीच में छोटा भीम अभी डोमिनेट कर रहा है पूरे मैच को, सामने एफके बंदा का पिक निकाला लेकिन साइड से खेल, बातसुमी गैस गेम प्ले, बातसुमी तक नहीं खेल, ये तो इसका तो कोई डाउट ही नहीं, इतना बैक गेम प्ले है तो गेम प्ले बाहर डोमिनेटिंग, बात सुन अभी एफके, आठ का नंबर पे चल रहे हैं बात सुन, बोलो ये क्या, ये क्या, ये क्या भाई, भाई ये क्या इंदुमती का, ये क्या सीन चल रहा है, इंदुमती ने भाई किल नहीं कर रहा है, भाई इंदुमती हैक कर रहा है, यही ग्लिच है भाई, भाई क्या है भाई, कोई अगर ये देख पा रहा है तो प्लीज, ये क्या था, ग्लिच था या ऐसा, आई डोंट नो, लेकिन अगर किसी ने देखा हो तो प्लीज इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अगर मेरे ही ऐसा हुआ है तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर देख लेना, वैसे तो मैं थोड़ा सा स्पेक्टेट करने वाला हूँ, अगर ऐसा हुआ तो यहाँ ऑफिशियल को इन्फॉर्म हो जाए, ऐसा तो होना नहीं थी, ऐसा कुछ बात सुनिए, गेम प्ले देखना थोड़ी देर, बातसुमी होता के यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हुए, होल्ड करते हुए किल निकालने के लिए आगे बढ़ा, यहाँ पे हेड कनेक्ट किया है, शेरे वर्सेस वैंडल कोशिश अच्छी, सिटी क्लियर करते हुए, पीछे जाते हुए बातसुमी, साउंड आया है, साउंड कनेक्ट करने की कोशिश, और सामने वाले ने हेड दे दिया भाई, शेरे का बहुत प्यारा शॉट, इंदुमती का वो गेम प्ले है वो मेरे ग्लिच ही था, अब समझ में आ रहा है, हैकर नहीं, नहीं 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 वो हैकर नहीं, वो जहां तक था मेरे को लगा ग्लिच ही है, हम एक बार और इंदुमती को स्पेक्टेट करेंगे, जैसा ये गेम प्ले है इसके बाद तो मेरे को लगता नहीं हुआ है कि वो काफ़ी बार ग्लिच भी हो जाता है, वही होगा वरना कि तीन लोग तो काफ़ी, मतलब ये तीन मैचों से खेले ही हैं, तीन मैच खेलने के बाद ही यहाँ पहुँचे, अगर ऐसा कुछ हैकर वाला सीन होता तो पता चल जाता, बात सुनी तो, लेकिन बात सुन मैंने क्या कनेक्ट किया, बहुत बेहतरीन शॉट, डायरेक्ट हेड लेने की कोशिश थी लेकिन हेड तो कनेक्ट नहीं हुआ, क्राउच करने की गलती कर रहे हैं थोड़ा सा, जहाँ तक मेरे को लगता है अगर क्राउच ना करें तो काफी अच्छी किल निकाल पाएंगे, लेकिन बने हुए हैं अभी भी टॉप फाइव में, टॉप फाइव में चल रहे हैं, हेड कनेक्ट करने की कोशिश में थोड़ा सा मिस हुआ, बहुत प्यारा निकाला किल यहाँ से, एक और हेड कनेक्ट किया है बहुत बेहतरीन, 10 किल पे बातसुमी ने अपनी रेंज बना रखी है सभी के बीच में, अभी भी डोमिनेट करते हुए छोटा भी किल निकाल रहा है, क्राउच एंड बाई है, बातसुमी अटैक ओपी सर, बातसुमी भाई खतरनाक खेलते हुए, केजे का आराम से किल निकाला है यहाँ पे, अरे बहुत प्यारा हेड कनेक्ट हुआ, एक और कोशिश पूरी है कि बातसुमी टॉप फाइव या फिर एंड, मतलब इसको फर्स्ट नंबर पे कनेक्ट करता है, एक और किल निकाला है, बातसुमी 15-8 से बस सेकंड नंबर पे चल रहे हैं, जहां तक मेरे को उम्मीद है ये फर्स्ट पे पहुंच जाएंगे,
छोटा भी थोड़ा सा नीचे हो चुके हैं छोटा भी, लेकिन जहां तक इनका गेम पे इतना शानदार कि वापस से फर्स्ट पे आ चुके हैं। एलजी माइक की जो भी पहले में चल रहे थे अब देखते हैं क्या बहुत प्यारा करने किया है फैंटम से शॉट। ओह थोड़ा सा मिस। एलजी जोरो को देखते हैं, पिछले मैच में काफी अच्छा कर रहे थे लेकिन आप इस बार थोड़ा जंग बदलिए, हल्की गन से खेलने की कोशिश कर रहे हैं, घोष से खेल रहे हैं। और अभी तो एक प्लेयर अभी एफ के है जो मेरे चंदूपति है, लाला जी, लाला 420 को देखते हैं कैसा गेम चल रहा है, शेयर ट्राई कर रहे हैं। कोशिश पूरी करके चेहरे पे हेड सेलेक्ट करने की, लेकिन मिस हुए यहाँ पे। वापसोनी का पिक निकाला है यहाँ पे हेवी माइक ने, बेहतरीन शॉट हेड दिया है, क्या ही प्यारा कनेक्ट किया। दो कनेक्ट हुए थे लेकिन मिस हुए थोड़ा सा। क्या हेड किया, बहुत प्यारा शॉट, एक्चुअली को भी निकाला यहाँ पे छोटा भी हेड कनेक्ट करते हुए। मैं आपको पीछे से बताया एक और हेड कनेक्ट किया यहाँ पे, ये केजे से मर गया। लाला 420 गेम भी सही चल रहा है, ये भी टॉप 5 में आने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। 28-28 में दो बंदे हैं, हेड कनेक्ट नहीं कर पाए, टेरेस पे मरना पड़ा। टुनटुन मोस, टुनटुन मोस की थोड़ा सा वैसा चल कर लैग हो रहा है गेम जहां तक लगता है मेरे को। 10 किल्स रिमेनिंग, इवल P1 आ चुके हैं फॉर्म में, पूरी तैयारी काम का बंदा लेकर कनेक्ट किया, हेड नहीं हो पाया लेकिन बेहतरीन कोशिश टुंडू मोती के द्वारा। टुंडू मोती भी आ चुके हैं ऑनलाइन, बात सुमी होता के टॉप स्कोर में टुंडू मोती जस्ट पास में, जहां तक टुंडू मोती आगे चल चुकी है, बात सुमी का गेम प्ले थोड़ा सा रुकते हुए 40 HP है जहां तक मेरे को लगता है HP लेंगे पहले, अपने आपको बचाने की कोशिश करी 5 HP से तेज प्रमाण की कोशिश करती लेकिन कोई बात नहीं, नहीं हो पाया। सिर्फ 5 किल बचे हैं, एलबी माइक की पूरी तरीके से डोमिनेट कर रहे हैं गेम को अभी, 19 स्टेप्स पे 36 किल्स और मेरे को जहां तक लगता है 37 हो चुके हैं, वही जीतने वाले हैं। एलबी माइक की काफी बढ़िया खेल रहा हूं, एलबी माइक ने पिक करने की कोशिश करी और छोटा भीम ने लेकिन किल निकाला। मैच पर बराबरी चल रहे हैं, यहाँ पे लीड ले ली है 1 किल की, बट वापस से छोटा भीम ने मैक्स ने वापस से किल किया, 1 किल बाकी है। लगता है मेरे को कि यहाँ पे निकाल लेंगे एलबी माइक के पूरे गेम को, 39-39 और मैक्स यहाँ पे गेम ले जा चुके हैं 2 किल करके, क्या ही बेहतरीन किल, पूरा का पूरा शेरिफ से गेम बदल दिया है, एक ही नंबर गेम में आपने दिखा दिया है कौन है प्लेयर, कौन है बेस्ट और कौन ही टूर्नामेंट जीतने वाला। बनिया ऑफलाइन अभी थोड़ा सा देर और लग सकती है, बनी गेम बनी आ चुके हैं जहां तक है, बस थोड़ी देर में ओरिजिनल गेम चालू होने वाला। तो द बॉयज मेरे को लगता है ये रेड वाली टीम है और बाकी हमारा द क्लाउड 9। तो ये है ऑफिशियल बात सुनियो, सुना चुके हैं हिताची हम हैं जो एक्सपेक्टेड कर रहे हैं, बनी रेडी हो चुके हैं मैच से बाहर आ चुके हैं, मेरे को लगता है कि बस ये बहुत जल्दी ऑफिशियली मैच चालू होने वाला है। तो दिल थाम के बैठ जाइए सभी लोग और करते हैं गेम को स्टार्ट और देखते हैं कौन जीतता है फाइनल। वैसे तो 3 मैच हो गए हैं, पहला मैच है हमारा बाइंड था बट अभी फ्रैक्चर सिलेक्ट है, पता नहीं क्या सीन है, शायद इसको चेंज किया जाएगा या फिर क्या रहेगा वो पता चल जाएगा आपको। मैच ये अपना मैच फ्रैक्चर ही रहेगा गाइस, थोड़ा सा भी वहां पर बातचीत हो रही है
बहुत जल्दी भेजिए। मैप बाइंड हो चुका है, ऑप्शंस में जाया जाए तो यहाँ पे टूर्नामेंट और मोड ऑन है, चीट्स ऑन है कल। हाँ जी भाई, हाँ भाई, ठीक है ठीक है, बस स्टार्ट ही करना है ना, ठीक है मैच स्टार्ट हो चुका है और परमिशन मिल चुकी है ऑफिशियल्स की तरफ से कि मैच को स्टार्ट कर लीजिए। दोनों टीमें यहाँ पे देखते हैं कौन सा प्लेयर कौन चूज करने वाला है। एलबी माइकी जहां तक हम रेस के साथ गए हैं, जैसा वो दिख रहा है उनका गेम प्ले की और रेस के साथ बहुत बढ़िया खेलते होंगे। जोरो यहाँ पे इनिशिएटर ले रहे हैं, सोवा एक स्मोक पिक कर लिया गया है और बैक स्टेप के लिए मैक्स यहाँ पे आ चुके हैं। सासुकी जो हमारे एक काफी बेहतरीन प्लेयर थे जिन्होंने डीएम में काफी अच्छा खेला, वो एक सेंट होल्डर ले रहे हैं, काफी बढ़िया सेज, मेरे को लगता है टीम के काफी अच्छे सपोर्ट बनने वाले हैं। दूसरी टीम से पहला पिक हो चुका है, यहाँ पे ब्रिम लेने की कोशिश करी, छोटा भीम ले रहे हैं अपना इनिशिएटर। ब्रीज बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है, ब्रीज आप लोगों को पता ही होगा, जहां तक उनको लगता है काफी बेहतरीन मैच जाने वाला है। बैक स्टेप के लिए ले लिया गया चैम्बर ले लिया गया, अभी तक कोई भी इनिशिएटर चूज नहीं किया। ड्यूलिश पिक कर लिया गया, यहाँ पे ड्यूलिश के लिए रेना गया, एक स्मोकर नहा इंदुमती ने चेंज किया है प्लेयर को अपने, चार लॉक्स आ चुके हैं। ब्रिम में थोड़ा सा सोचा जा रहा है कि ब्रिम लेना ही लेना, यहाँ से एक भी ड्यूलिश सिलेक्ट नहीं किया गया अभी तक। बैक स्टेप और अपना एक सेंटिनल है, हाँ बैक यहाँ पे इनिशिएटर की कमी लग रही है मेरे को इस टीम में, क्योंकि ऑलरेडी एक चैम्बर पिक हो चुका है। सोवा इनिशिएटर लिया गया है यहाँ पे, सोवा के तौर पे एक स्मोक्स को पिक कर लिया गया, छोटा भी मैं जहां तक मेरे को लगता है नहीं खेलने वाला है। यहाँ पे इनिशिएटर की जगह पे एक और सेंटिनल के लिए गए, तो टीम जा रही है तीन सेंटिनल्स के साथ, एक ड्यूलिस्ट और एक स्मोक्स, दूसरी टीम में एक ड्यूलिस्ट है, बाकी दो सेंटिनल और ब्रेम विथ अटैकिंग टीम की तरफ है बेहतरीन प्लेयर्स और अपने डिफेंडिंग टीम की तरफ है लाजवाब प्लेयर्स। मैच को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन जीतता है पहला मैच। अब मैं थोड़ा होने वाला हूँ कम, आप लोग मैच एंजॉय करिए, मिलते हैं सीधे फर्स्ट राउंड के खत्म होने के बाद, मतलब स्टार्ट होने के और खत्म होने के बाद धीरे धीरे बातें करेंगे और जानेंगे कौन कैसा खेल रहा है। एंजॉय करिए गेम को और मैं तो ऑल द बेस्ट बोलना चाहूंगा सारे प्लेयर्स को, ये बेहतरीन मैच जाए और कोई बंदर डीसी ना हो, ज्यादा से यही बोला जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा मैच होने में स्टार्ट करने में टाइम लग रहा है, वॉचिंग काफी बढ़िया आ रही है, सभी लोग देख रहे हैं और इंजॉय करिए टूर्नामेंट। हाँ तो देख सकते हैं आप दोनों टीमें आमने सामने मैच को लेने के लेके आने की कोशिश में, काफी अच्छे से मैच हो सके। ड्रीम कोई भी देख रहा हो प्लेयर तो आप लोगों को कोई फायदा नहीं है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि स्ट्रीम बहुत डिले है, जब तक मैच स्टार्ट हो चुका होगा, राउंड चालू हो चुका होगा, आप लोग पहुंच चुके होंगे, गेम मतलब खत्म हो चुका होगा, सब तो राउंड खत्म होगा, तो स्ट्रीम को देख रहा हो तो कोई यूजलेस है आप लोगों को देखना, गेम पे ध्यान रखिए, ठीक है, कोशिश करिए खुद से जीतिए यार, है ना, तो स्ट्रीम बनाए वगैरह मत करना। चलिए तो गेम ऐसा हो रहा है कि तीन प्लेयर थे यहाँ पे, चलिए चेक करते हैं कैसा रहेगा। यहाँ पे इविल सामने आते हुए एक पिक निकाला, स्पाइक प्लांटेड, एलबी ने यहाँ पे प्लांट दे दिया, पोस्ट में स्विच किया अपने आपको फटाफट से स्विच करके, पीछे से यहाँ पे सेज के द्वारा कवर देते हुए एक बैक स्टैप भी लगा रखा है, सेज को पिक निकालने की कोशिश, इंदुमति ने काफी अच्छा पिक निकाला है, एक हेड कनेक्ट किया है, क्या ही मैच निकाला है अटैकर, आराम से दो बंदों के साथ प्यारा सा प्लांट किया है और गेम अपने नाम करने की पूरी कोशिश है मैच की।
मैक्स पोल तो इसमें डोमिनेट करना चाहता है गेम को। यहाँ पे वैसे लगता है कॉल दे रहे हैं मैक्स को टीम को। अटैकर्स थोड़े हल्के लगते हुए लेकिन जहां तक है बराबरी का मुकाबला होने वाला है। तेज तेज अपनी पोजीशन पे है, गन्स ले ली गई है। एक टीम ने पूरी तरीके से बाय किया है, एक ने हाफ बाय करने की पूरी कोशिश करी है, लेकिन मेरे को लगता है कि यहाँ पे इनको सेव करना चाहिए। बट टीम की स्ट्रेटेजी कुछ और, वापस से ए पे पुश आते हुए एक बंदा गन कर रहा है, साइड इन करने की पूरी कोशिश, फटाफट से साइड इन करी है। पिक निकाला माइक ने, सेव का पिक निकाला एलबी ने। पुश करते हुए यहाँ पे सिटी में आखिरी प्लेयर रीना बचते हुए, रीना की बहुत अच्छी कोशिश लेकिन वापस से अटैकर हावी होते हुए और आराम से ये एक और राउंड निकाल लिया। जोरो पूरी तरीके से डोमिनेट कर रहे हैं दोनों, जोरो अच्छे, जोरो और माइकी दोनों बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। रेस का काफी अच्छा पुश था, पोजीशन काफी अच्छी गेन करी थी इन्होंने शुरुआत से, सोच लिया है कि हमको जीतना है। सारे के सारे प्लेयर अच्छा खेल रहे हैं, ये देखिए गाइस क्या ही बेहतरीन लोकेशन पकड़ी है प्लेयर्स ने। प्रेम छुपे हुए हैं यहाँ पे, दो पिक निकालने की कोशिश है, यहाँ रिवील छोड़ा है, रिवील पूरा हुआ है, रेल ने पुश किया, एक पिक निकाला, क्या बेहतरीन कोशिश। तेज प्लांट देते हुए डैमेज आया तेज ने, लेकिन प्लांट दिया है पूरा, बॉल ब्रेक करी गई है, यहाँ पे पिक निकाला है, क्या एक और पिक निकाल पाएंगे। और इंदुमति ने यहाँ पे कम बैक करने की पूरी कोशिश करी है, इंदुमति लेट हो चुके हैं। लेकिन मैक्स ने पूरा गेम को बदला और अटैकर की एक और गेम पॉइंट। काफी अच्छा पिक निकाला था इस राउंड, इस बार भी उनका सेम, इस बार भी आने की कोशिश है। अटैकर सोच रहे हैं कि इस बार प्लान को चेंज किया जाए और यहाँ जहां लगता है मेरे को भी आने की कोशिश है। ड्यूलिश बी पे सबके सब होल्ड करते हुए लॉन्ग से पिक निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लॉन्ग पे कोई नहीं। बनी बनी ने एक अच्छा पिक निकाला माइकी का, क्या इस बार डिफेंडर जीत पाएंगे। एक अच्छी शुरुआत बन चुकी है डिफेंडर को, जोरो जोरो ने एंड निकाल लिया अपना, कनेक्ट किया, ब्रिम आउट, तीसरा पिक नहीं निकाल पाए, क्या जोरो कनेक्ट कर पाए। बेहतरीन कोशिश थी सेज की, ब्रिम को काफी ज्यादा मारा, हील लेके मारा, तत्कुकी ने पुश किया है, बनी अपने आप को बचाते हुए पोजीशन के लिए पीछे रीना आते हुए, मैक्स ने लेकिन किल निकाल लिया रीना को आराम से। बनी बनी काफी अच्छा खेल रहे हैं, बनी अपनी टीम को पोजीशन निकालने की कोशिश दे रहे हैं। स्पाइक प्लांटेड, एक और किल निकाला है बनी ने, बनी और किल दोनों जिंदा है। टुनटुन मौसी काफी अच्छी पिक निकालने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जोरो बहुत ही बढ़िया फॉर्म में, जोरो ने सोच लिया कि आज तो गेम मेरा है। नौ दो से काफी अच्छा डोमिनेट कर रहे हैं, काफी अच्छे तरीके से लगाए जा रहे हैं, पोजीशन को पूरी तरीके से ब्लॉक करने की कोशिश है। या अल्ट निकाल लिया चैंबर ने, पिक करने की पूरी कोशिश, लेकिन टीम तो बी पे जाते हुए, गेम पूरा का पूरा चेंज होता लग रहा है यहाँ पे। केजे का सेटअप है बी पे, देखते हैं क्या होता है। बंदे को रिवील निकाला,
फोन किया है यहाँ पे, क्या टैग कर पाएंगे? तीनों चारों बंदे साइड आ चुके, नहीं कोई बंदा मिला नहीं इनको टैग करने के लिए। रीना की अच्छी पोजीशन है लेकिन शूट किए गए रीना के ऊपर। रीना काफी ज्यादा मिस करते हुए यहाँ पे, जहां तक लग रहा था कि रीना निकाल लेगा गेम को। एक अच्छा पिक निकाला है, क्या रीना को क्या चैंबर में पुश किया जाए। एक और पिक बहुत बढ़िया बनी का, क्या बनी इस राउंड को, कम बैक कर पाएंगे? तेज और ग्रिम काफी अच्छा होल्ड करते हुए टाइम गेम खेल रहे हैं। बच गई, काफी बेहतरीन कोशिश, काफी अच्छा क्लच था। यहाँ पे अल्टीमेट आ चुका है टेक के बाद, अटैकिंग टीम पूरी की पूरी यहाँ पे डोमिनेट कर रही है गेम को, अभी तक बिल्कुल मौका नहीं दिया है डिफेंडिंग टीम के लिए कुछ भी करने के लिए। सेज अपनी बॉल कर रहे हैं, केजे ने सेटअप किया है बीच में, छोटा भीम ने किल निकाला। डिफेंडिंग ने एक राउंड निकाल लिया है यहाँ पे, पहला राउंड डिफेंडिंग ने निकाल लिया है और बनी काफी अच्छे खेल रहे हैं, टीम को लीड कर रहे हैं, डोमिनेट भी करने की कोशिश करेंगे अब। जहां तक लगता है ये टीम आराम से बराबरी की टक्कर कर सकती है, स्कोर हम देख सकते हैं एलबी जोरो एंड बनी का सबसे ज्यादा और बाकी सब बेहतरीन खेल ही रहे। तेज अपना बॉल करते हुए बाग पे, चैम्बर का गेम प्ले काफी अच्छा चल रहा है। हम और आगे चलते हैं, देखते हैं क्या ही यहाँ पे। केजे ने अपना सेटअप वापस से बी पे किया हुआ है, टीम ए पे आ रही है, तो लेट्स सी देखने को उनको क्या मिलता है। यहाँ एक बेहतरीन पिक निकालने की कोशिश, मिड में स्मोक किया है, पोजीशन लेने कुछ फिर रिवील हुए हैं, स्मोक की वजह से उन्होंने कुछ ना करने की सोची है। टीम वापस पीछे जाते हुए, टीम अपनी पोजीशन लेते हुए बी पे पुश हो रहा है फटाफट से, जैसे रोटेशन का वेट करेगी टीम, डिफेंडिंग टीम क्या रोटेशन का वेट करेगी या अटैक करने की सोचेगी। रीना ने प्लेस करके टाइम वेट वेस्ट करने की कोशिश करी, सत्तू के निकल निकाला, लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग। लाला जी भी गेम में थोड़े से फीके पड़े हुए हैं, बट टीम को सपोर्ट पूरा अच्छा कर रहे हैं, हम किसी भी प्लेयर को कम नहीं समझ सकते। विदाउट स्मोक ये गेम बहुत मुश्किल हो जाता है इनके लिए पॉइंट, तो बनी सेव करने की कोशिश में, बनी सोच रहे हैं कि किल ना जाए थोड़ा बचा सके अपने आप को, लेकिन टीम ने भी सोच रखा है कि बनी को नहीं सेव करने देना, पुश हो रहा है बनी के ऊपर, देखते हैं क्या होगा। अपने आपको काफी अच्छा बचाया बनी ने, टीम कोऑर्डिनेशन यहाँ पे काफी अच्छा देखने को मिल रहा है की टीम में, कुछ भी पूरा साथ में करने की कोशिश है सभी लोगों का। केजे वापस सेटअप भी करते हुए, मैक्स और दोरो काफी अच्छा डोमिनेट कर रहे हैं टीम में, जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पे वापस से मुफ्त में वेट करते हैं, काफी अच्छी बात है।
एक टैग के बाद ब्रेन पीछे जाते हैं। लेकिन यार बनी का किल निकाल लिया है, बनी को ज्यादा आगे कुछ करने की वजह से बनी को पहले से रोक लिया है। मॉली से डैमेज खाया, पिक निकालने की कोशिश करिए। जोरो किल नहीं निकालता है। You will not kill my ally. Beacon down. काफी अच्छा किल निकाला है यहाँ पे इवेल ने। One enemy remaining. अटैकिंग टीम थोड़ा कमजोर होते हुए यहाँ पे डिफेंडिंग ने एक और राउंड निकाल लिया है। और वापस से लीड करते हुए यहाँ पे सोच सकते हैं आप कितना ही मुश्किल होगा यहाँ पे खेलना सभी लोगों के लिए, बट 6-2। इस बार क्रॉस फायरिंग करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे रेना और केजे, लेकिन पोजीशन गेन करने के लिए जाए वापस से इनको ए आना पड़े, टीम ए पे जाते हुए पिक निकालने की कोशिश है, लेकिन स्मोक कर दिया ऑलरेडी पूरा का पूरा मैप काफी अच्छे से कवर करते हुए एक रिवील आते हुए पोजीशन गेन करी, तेज का किल निकाला, साथ में बनी का किल निकाला। मॉली क्या है काफी जल्दी मॉली करती है। इकोनॉमी पे काफी असर आ चुका है दोनों टीमों पे, लेकिन यहाँ तक दिखता है अटैकिंग टीम अभी डोमिनेट कर रही है। इंदुमती के लिए बक्की आ चुकी है साथ हाथ में वापस से, छोटा भीम पोजीशन गेन कर रहे कोशिश कर रहा है बहुत बनाने की रीना के साथ, लेकिन उनको थोड़ा इनिशिएट नहीं मिल पा रहा है। मेरे को जहां तक लगा टीम पे थोड़ा सा सही नहीं रहा डिफेंडिंग टीम के लिए, इनके पास कोई भी वो नहीं है इनिशिएटर नहीं है। वापस से टीम ए जाते हुए सेज का किल निकाल पाएंगे, सेज को अच्छे से अच्छे से किल निकाला है सेज का। रीना को कनेक्ट नहीं कर पाए, छोटा गेम काफी अच्छा गेम प्ले दिखाते हुए क्या ये 1v4 बहुत मुश्किल था 1v4। अच्छी कोशिश है टीम की तरफ से, अब एक एक राउंड में एक एक बंदे को स्पेक्टेट करूंगा सबका गेम प्ले हम देखेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अटैकिंग टीम के माइकी से, ये राउंड पूरा माइकी के लिए। माइकी ने अपने मूव वर्ड का यूज किया, थोड़ी सी पोजीशन की मिस्टेक, मिस कर गए अपना अल्टीमेट, थोड़ा मिस कर गए। क्या लगता है भाई कमेंट करके बताओ, क्या कमबैक हो पाएगा, क्या दूसरी टीम कमबैक कर पाएगी। एनिमी डाउन, अच्छा गेम निकाला है एलवी ने। Prepare for hellfire. मुश्किलें बढ़ती हुई यहाँ पे बनी के लिए।
Strike down B. Sentry. Initiated. They will cower. One enemy remaining. 30 seconds left. Last player standing. Spike के ऊपर position बना लिया Rinner. उनको देखना और क्या होता है यहाँ. Time की थोड़ी सी कमी लगते हुए. क्या Spike देख पाएंगे? 10 seconds left. क्या ये clutch देखने को मिलेगा यहाँ पे? बहुत बढ़िया game खेला है Rinner ने. टाइम नहीं छोड़ा है और गेम आराम से यहाँ पर डिफेंडिंग जीत चुकी है. मुश्किलें बढ़ती हुई तो उनके अटैकिंग टीम के लिए स्कोर काफी अच्छा चल रहा है. टीम प्लेयर काफी अच्छा लीड कर रहे हैं. कोशिश बनी है छोटा विन की काफी बढ़िया है. पूरी टीम सपोर्ट करते हुए ऑफ लेने की कोशिश करें यहाँ पे अटैकिंग टीम ने. क्या कुछ फायदेमंद हो भाई. स्टैक किया है यहाँ पे टीम ने. चार बंदे स्क्वाड भी हो गए. क्या टीम का डिसीजन रहता है ये होगी देखने के बाद. रोटेशन ले लिया है यहाँ पे. रोटेशन कर लिया है बी की तरफ बढ़ते हुए. क्या चैम्बर का किल निकाल पाएंगे. बनी अपनी पोजिशन लेते हुए. बनी ने लॉन्ग ले लिया है. बनी ने किल निकाला लेकिन काफी अच्छा कवर काफी अच्छा ट्रेड थे इसके द्वारा. उक्का से पुश करने की कोशिश होगा कि क्या अपने टीम को बचा पाएंगे. लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग. लास्ट प्लेयर और क्या ही बेहतरीन किल निकाला इसे. स्विचिंग साइड्स. जीजी लिख दिए यहाँ पे. तो जहां तक लगता है गेम रात तक बचा नहीं है. नाइन थ्री कर्स. क्या ये कर्स वर्क कर पाएगा. क्या टीम अटैक में जाके अच्छा खेल पाएगी. क्या हमें कमबैक देखने को मिलेगा. जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए सनसनी खेल खबरें. और बताइए सब लोग कमेंट करके क्या आप लोगों को एक कमबैक देखने को मिल सकता है या फिर अटैकिंग टीम पूरा का पूरा गेम हार चुकी. देखिए वैलोरेंट में कुछ भी हो सकता है. 9-3 तक बहुत ज्यादा वर्क करता है. इस राउंड में पता चल जाएगा कि क्या होगा. कोशिश पूरी रहेगी. चार दिनों ने स्टैक किया एक में. मालकी ने किल निकाला. टुनटुन मौसी ने काफी अच्छा यहाँ पे किल निकाला है. हील मिलते हुए सपोर्ट मिलते हुए टीम की तरफ से. 2v3 क्या ये निकाल पाएंगे. Enemy remaining. काफी बेहतरीन गेम और अपनी जीत को भी निश्चित करते हुए यहाँ पे अब बहुत मुश्किल होने वाली है. लगता नहीं यहाँ पे ये आसानी से गेम अब कमबैक हो पाएगा. कमेंट करके बताइए जो लोग भी देख रहे हैं कि कौन सी टीम जीतेगी. आपको क्या लगता है या द क्लाउड जीतेगी या द बॉयज. पूरी की पूरी टीम यहाँ पे घुस चुकी है. एलबी माइकी ने काफी अच्छा किल निकाला. मुश्किल होने वाली है यहाँ पे किल निकालते हुए लेकिन डिफेंडर्स
easy for defenders now. दो राउंड बस दूर है अपनी जीत पहले मैच की जीत को फाइनली करने के लिए कि हम आज जीतने वाले हैं। भाई न्यूज़ नहीं चल रही भाई न्यूज़ तो नहीं चल रही लेकिन न्यूज़ जैसे मजा आ रहा है। मेरे को लगता है इस बार बी पे जाने की कोशिश है। दो बंदे लॉन्ग से आते हुए लॉन्ग से लेकिन कोई पीक नहीं कर रहा है। ए से पूछ चुका है यहाँ पे हमारे साथ काफी अच्छा रिवील था यहाँ पे। बनी ने अच्छा के निकाला है मगर P9 obvious. Yes, P9 is obvious now. P9 जीत चुकी है जहां तक लगता है अब क्या थोड़ा बहुत अपनी इज्जत बचाने के लिए कमबैक कर पाएंगे थोड़ा बहुत मतलब एक आध राउंड निकाल पाएंगे। द बॉयज के लिए मुश्किल बहुत ज्यादा बढ़ चुकी P9 यहां पर चैट में निकाल दिए हैं। माइक है डिस्कनेक्टेड तो माइक की भाई छोड़ के जा चुके हैं। माइक की भाई सोच रहे मेरी टीम तो अकेले ही जिता देगी मेरे को जरूरत ही नहीं बट जहां तक है कि माइक की कमी फील होने वाली है इस राउंड में मगर देखते हैं। कनेक्ट किया है बनी पे यूटिलिटी का फुल ऑन यूज किया है इसी वजह से डिफेंडिंग टीम जीत रही है क्लाउड C9 जीत रही है। पिक निकाला लाला ने इफ वी कैन हियर मगर खुद को भी एक पिक बनवा ली। माय ऑल्ट इज रेडी स्पाइक डाउन ए स्पाइक को मिल गया हियर मुश्किलें बढ़ती हुई और गेम अब छोटा भी किल निकाल रहे हैं। अच्छा कनेक्ट किया यहाँ पे लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग स्पाइक डाउन ए अरे बहुत बढ़िया मैच अभी कंटिन्यू हुआ मैच खत्म नहीं हुआ यहाँ पे डिफेंडिंग टीम ने निकाल लिया अटैकिंग टीम ने एक किल निकाल लिया द बॉयज ने एक किल निकाल लिया ग्राउंड निकाल लिया 12-4 चल रहा है। माइकी वापस आ चुके हैं शायद हाँ जी माइकी आ चुके हैं। माइकी डिफेंडिंग टीम से लेट्स मेक सम चेयर्स हर राउंड टैग किया जा रहा है ए पे लेकिन टीम है इस बार बी पे क्या देखने को मिलेगा। भाई माइक ने दो किल लक्ष्य निकाले गेम का रूप बदल दिया लेकिन लॉन्ग से जो पूछता वहां तक टीम पहुंच चुकी है अंदर साइट इन कर लिए। यू शुड रन राउंड निकालने की कोशिश पिक नहीं करा बनी ने एक बंदा बचा हुआ है बस स्टेज क्या इस राउंड को कवर अप कर पाएंगे। स्पाइक प्लांटेड 1v3 है हेड कनेक्ट कर लिया प्लेयर मुश्किलें बढ़ रही हैं थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे करके हमारे क्लाउड नाइन के लिए मगर अब लगता नहीं क्लाउड नाइन मौके को जाने देगा। क्लाउड नाइन भाव भाव पे जा रहे हैं एंटी बॉक्स एंटी नाइस ट्राई क्या यहाँ पे पिक निकाल पाएंगे। बहुत बढ़िया किल निकाला है यहाँ पे ट्विटर पर किले ऑपरेटर बढ़िया है यहाँ पे ऑपरेटर नहीं है शायद ये मार्शल की कोशिश थी तो यहाँ पे दोनों तरफ से पुश किया गया है
हुक्का से खुश हुआ है और लॉन्ग से खुश हुआ है, पूरी टीम सिटी की तरफ चाहते हुए क्या हमें एक बेहतरीन गेम प्ले देखने को मिलेगा यहाँ पे। स्मोक कर दिया सिटी को, बहुत बेहतरीन एंड साइड पुश करते हुए बनी ने दो पिक निकाले। Come back. मुश्किल होगा लेकिन थोड़ा सा, अगर कोशिश पूरी है दोनों ही टीमों से, एक टीम बस जीत के बहुत करीब और बहुत ही प्यारा ट्राई था इस बार भी। अब दोनों टीमों में बाय है, पिछली बार हमारी क्लाउड नाइन ने इको किया था लेकिन इस बार बाय के साथ आए, कोशिश करेंगे इस राउंड पे मैच खत्म करने की। टीम एक ही तरफ आते हुए बहुत ही बढ़िया ट्रेड किया है यहाँ पे, सपोर्ट पूरी तरह से, बहुत बढ़िया किल निकालने की कोशिश। रीना के लिए काफी मुश्किल है, रीना ने साइटिंग कर लिया है और यहाँ पे मैच समाप्त होते हुए पहला मैच काफी बेहतरीन लीड के साथ और 6.7 इनके अंदर पॉइंट्स के अंतर पे मैच जीत लिया क्लाउड नाइन ने। क्लाउड नाइन के लिए बहुत आसान, पहला मैच ले चुकी है क्लाउड नाइन अपने हाथ में, क्लाउड नाइन ने काफी आसानी से हराया है, तो ब्रेक की डिमांड हुई है तो ब्रेक यहाँ पे थोड़ी देर चलने देते हैं। आप लोगों को तो सुनाते हैं थोड़े से गाने, गाने वाने सुनना चाहेंगे आप, मुझे स्क्रीन पे थोड़े से गाने वाने बजाते हैं और रुकिएगा आप लोगों के लिए इंतजाम किया जाए थोड़े से म्यूजिक का। हमारा एक तरफ का वाईफाई ठीक हो रहा
रौनक भाई मेरी आईडी नहीं है तो मैं नाइट मार्केट में काम होगा कॉर्पोरेट ज्यादा से स्ट्राइक आ जाएगा नहीं ये नॉन कॉर्पोरेट स्ट्राइक है डोंट वरी नाइट मार्केट क्या है मेरी आईडी नहीं है तो मैं नहीं दिखा पाऊंगा आप लोगों को या किसी और का है मार्केट और मतलब ओपन नहीं किया है तो मैं ओपन नहीं करना चाहूँगा एक मार्केट को ओपन करने की अपनी एक अलग ही खुशी होगी और मैं किसी की ऐसी खुशी नहीं छीनना चाहता तो मैं चाहूँगा कि भाई इसका है अकाउंट हो ही दिखाएं तो अगर उनकी तरफ से परमिशन होगी तो मैं दिखा सकता हूँ लेकिन मैं मतलब नहीं दिखाऊंगा क्योंकि भाई किसी और की आईडी है मेरी आईडी नहीं है मैं अपनी आईडी की जरूर दे दूंगा जरूर दिखाऊंगा आप लोगों को अगर मौका मिलता है मगर दूसरी किसी आईडी को मैं नहीं दिखा पाऊंगा सॉरी भाई तो सेकंड मैप जहाँ तक है मेरे सब मेरे को लगता है हेवन सिलेक्ट हुआ है और हेवन में है अगला मैच पहला टीम तो यहाँ पे क्लाउड नाइन जीत चुकी है सेकंड मैच की तरह हम लोग बढ़ रहे हैं एक प्लेयर का थोड़ा सा नेट का इशू है वो हुई ना बात
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. सो गाइस चालू होने वाला है यहाँ पे मैच. हेवन है मैप, डिफेंडर्स ने और अटैकर्स ने स्विच कर लिया है. स्टार्ट कर दूं? सो हियर वी गो गाइस. आई गॉट रिकन बेल्सोइन इन नाइट मार्केट. नाइस वेंडल के स्किन तो अच्छा नहीं है. बनी ने डायरेक्ट इंस्टॉल ऑफ मारा है भाई. मतलब देख लो ऐसा है कि जीतना है फटाफट से, इसलिए बनी ने फटाफट से. टुनटुन मौसी ने भी कर लिया है. इंदुमती ने वापस से इस बार हमको देखने को मिल रहा है दोनों तरफ से. क्या हमको एक इनिशिएटर देखने को मिलेगा इस बार भी? मैक्स वापस से साइफर खेल रहे हैं. माइकी ने इस बार जेट लेने की कोशिश करी है. ससुके ने वापस से अपना प्रिम. इस बार दोनों टीम से हमको इनिशिएटर देखने को मिल रहा है. अच्छा पिक किया है जहां तक मेरे को लगता है. अटैकर्स ने काफी अच्छा एक पिक किया है. टीम सिलेक्शन अच्छा है इनका. स्मोक्स भी है बैक स्टेप के लिए हमारे पास. केजे भी है. बनी ने भी काफी अच्छा पिक किया है. टीम सिलेक्शन हो चुका है और काफी अच्छे पिक्स किए हैं यहाँ पे. तो जो लोग अभी जुड़ रहे हैं बताया तो स्टोरी क्या चल रही है. अभी हमारे पास दो टीमें हैं, क्लाउड नाइन और द बॉयज जो फाइनल में है. और मैच हो रहा है कॉलेज से, तो कॉलेज का नाम आप लोगों को पता ही होगा. ठीक है, जेईसी है कुछ ऐसा, जेईसी है. तो जहाँ पे ऑफिशियली मैच हो रहा है, फाइनल्स का मैच है. पहला गेम हुआ था बाइंड और जहाँ पे सी नाइन यानी कि क्लाउड नाइन आराम से क्लच करके जीत चुकी है. 6/13 से आराम ईजी विन किया है उन्होंने. सेकेंड राउंड चालू हो चुका है. काफ़ी बड़ा मैप है और मैप का नाम है हेवन. दोनों टीमें रेडी हैं और जीतने के लिए कोशिश रहेगी. अगर क्लाउड नाइन जीतता है तो ये गेम ख़त्म हो जाएगा. बेस्ट ऑफ थ्री का है ये. तो अगर क्लाउड नाइन यहाँ पे मैच जीतते हैं तो गेम ख़त्म हो जाएगा. मगर अगर यहाँ पे द बॉयज कम बैक करते हैं तो थर्ड मैच होगा, कंटिन्यू रहेगा. थर्ड मैच डिसाइडिंग मैच रहेगा. टीमों ने काफ़ी अच्छी पोजिशन ले ली है. जहाँ तक मेरे को लगता है बी पे, यहाँ पे दो जने बी पे खेलने की कोशिश में है. नहीं, तेज यहाँ पे गैराज जाने की कोशिश में है और जेट सी संभालेंगे. अटैकिंग टीम ए पे जा रही है. ए पे अच्छा खासा पुश करने की कोशिश है. क्या देखने को मिलेगा हमको साइड पर? Remaining. Spike down A. जो पिछले मैच में ज्यादा अच्छा नहीं खेल पा रहे थे उन्होंने काफी अच्छी टीम को लीड दिलाई है. लाला 420 काफी बढ़िया खेलते हुए यहाँ पे स्टार्टिंग में पिक्स निकाले, टीम को एक इनिशिएट दिया है. और डिफेंडिंग टीम बाय कर रही है इस राउंड. यहाँ पे हमको लगता है अटैकिंग टीम इको करेगी, लेकिन देखना होगा क्या चल रहा है उनके दिमाग में और कैसा वो लोग खेलते हैं. इको ही कर रहे हैं, राउंड थ्रो नहीं करना चाहते वो. एक इको से ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा जहां तक मेरे को लगता है. गैराज पुश करने की कोशिश. Spike planted. Enemy.
One enemy remaining. काफी अच्छा डिफेंडिंग टीम को निकाला है डिफेंडिंग टीम ने मैच, और वापस से लीड लेते हुए यहाँ पे लाला 420 काफी अच्छा अपने टीम को एक कवर अप कर रहे हैं, और काफी अच्छे से स्मोक्स वगैरह यूज कर रहे हैं, यूटिलिटीज का यूज अच्छा कर रहे हैं, और टीम को किल्स दिलवा रहे हैं जिससे जीत सके। एरिस का यूज किया जा रहा है मैप में, माइकी ने काफी अच्छा किल निकाला है यहाँ पे। Spike planted. Open up the sky. One enemy remaining. My ultimate is ready. Last player standing. डिफेंडिंग टीम ने जीत नहीं कसम खा ली है भाई, आज तो हम जीत कर ही जाएंगे। काफी अच्छा खेल रहे हैं। Need a drop. Guys, prediction time. Predict करो क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी? सभी लोग predict करो किसको क्या लगता है कौन सी टीम जीतने वाली है? Spike down, C. One enemy remaining. एलबी जोरो ने यहाँ पे ओडन निकाल लिए, और पता नहीं क्या अलाउड होगा। C9 yep. Right here. तो प्रेडिक्ट कर रहे हैं भाई C9, शिवान सोनी कह रहे हैं कि C9 जीतेगा। right. तो यानी कि ये कह रहा है कि लास्ट मैच है ये, इसके बाद मेरे को लगता है भाई के ओ भाई साहब बनी को काफी अच्छा डैमेज दिया। सभी लोगों ने C9 को जीतने की बात करी कि C9 जीतेगा। Smoke's down. Down A. One enemy remaining. LB जोरो से एरिस को चलाते हुए और अपनी टीम को लीड कराते हुए। Thank you. Can someone get this?
किया रात से पुश करने की कोशिश। काफी बेहतरीन पिक निकाला है यहाँ पे एलबी ने, लेकिन बनी ने काफी अच्छा एक ट्रेड लिया। Down you go. Stim beacon down. You will not. Spike down. Attacker spawn. क्या ये एस ले पाएंगे? नहीं, एस रह गया, लेकिन टीम को जिताया अपनी। काफी बेहतरीन क्लच था। बेहतरीन स्किन के साथ जेट, क्या जेट टी पर पिक कर पाएंगे? मिस किया। स्पाइक डाउन सी। द हंट बिगिंस। Nowhere to run! You should run. Spike down, C. Last player standing. Jet आखिरी बचे हुए। क्या ये defending round जीत पाएंगे? Planted. लेकिन अटैकर्स ने यहां पे एक राउंड निकाला है। अटैकर्स भी पीछे नहीं रहने वाले हैं। और इवल यहां पे ऑफ ले लिया, वो भी अब ऑप का बदला ऑप से लेने वाले हैं। पे लड़ाई होते हुए पूरी टीम सी में पहुंच चुकी है। Stim beacon down. Right here. Spike down, C. 30 seconds left. One enemy remaining. डिफेंडर्स वापस फॉर्म में आते हुए, डिफेंडर्स ने कोई भी मौका नहीं देना है कि वो लोग मैच को हारें। बहुत जरूरी है उनके लिए मैच जीतना। कोशिश पूरी है कि हम लोग फटाफट से इस मैच को खत्म करें। काफी अच्छी लीड ले ली, अभी 6 राउंड की लीड है अटैकर्स वो यहाँ पे। अटैकर्स के लिए मुश्किल है, कोशिश पूरी है यहाँ पे मैच को अपने हाथ में लाएं वापस से, थोड़ा कम बैक करें। मैच निकला नहीं है, ज्यादा दूर गया नहीं है। This back goes there. भाई फर्नर सेटअप किया है पूरा। काफी अच्छा ट्रेड यहाँ पे इंदुमति के द्वारा। Ah.
पूरी टीम सी पे आ चुकी है लेकिन कोई भी पीछे से कवर अप नहीं है। यहाँ पे प्लांट हो रहा है आराम से अटैक, डिफेंडिंग टीम के क्या चल रहा है मन में कोई पता नहीं। यहाँ पे कोशिश पूरी है कि बॉल कर दी गई है, डिफेंडिंग 3v3 4v3 यहाँ पे एक और पिक किया है सासुके ने। One enemy remaining. लाइनअप्स वगैरह भी अच्छे कनेक्ट हुआ है, क्या केजे नाउ निकाल पाएंगे, मुश्किलें बढ़ती हुई यहाँ पे अटैकिंग टीम के लिए और सासुके यहाँ पे डिफ्यूज करते हुए मैक्स को दे दिया डिफ्यूज। जैसा कि हम देख सकते हैं काफी बढ़िया यहाँ पे लीड ले ली है लाला ने और पूरी टीम को इनिशिएट कर रहे हैं और पूरे गेम को यहाँ पे पूरा का पूरा डोमिनेट कर रखा है। पिछले मैच अच्छा नहीं खेल पाए थे लेकिन यहाँ पे ब्रिम लेके बहुत अच्छा कवर कर रहे हैं, टीम को काफी अच्छे किल्स निकाल के दे रहे हैं और काफी अच्छा इनिशिएट कर रहे हैं टीम के लिए। डिफेंडिंग टीम का रोटेशन थोड़ा स्लो है लेकिन जहां तक कोशिश है जेट रोक रखे हैं। यू विल नॉट किल माय अलाय। स्पाइक प्लांटेड, वन एनिमी रिमेनिंग। क्या जोरो किल निकाल पाएंगे, बहुत बढ़िया यहाँ पे किल निकाला है, मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ती हुई यहाँ पे अटैकिंग टीम के लिए, मुश्किल है थोड़ा सा। लाला का काफी अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस चल रहा है, लाला ओपन द चैट बॉयज 15-4 काफी अच्छा लीड कर रहे हैं। स्किनों का एक्सचेंज हो रहा है यहाँ पे एंड काफी अच्छा डोमिनेट चल रहा है यहाँ पे लाला के द्वारा। तो यहाँ पे कॉल आ गई है कि इनको वॉल पे चढ़ाना है, जहां तक मेरे को सही लगता है। नहीं, स्पेक्टर ले लिया वैंडल की जगह पे, स्पेक्टर ले लिए वैंडल से, काफी अच्छे पिक्स निकाल रहे थे लेकिन ठीक है। यहाँ सोवा होगा, हम लोग देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। नहीं, सोवा यहाँ से जा चुके हैं, विंडो कोई भी पिक नहीं किया है। फर्स्ट किल निकाल लिया है यहाँ पे, मैक्स काफी अच्छा होल्ड कर रहे हैं, रोटेशन आ चुका है, ओमेन लर कर रहे हैं, क्या ये सोवा का पिक निकाल पाएंगे। क्या हमें एक नाइफ देखने को मिलेगा, जी हाँ यहाँ पे नाइफ कर लिया है। Shadows traveling. Spike planted. टीपे प्लांट हो चुका है, टीम रोटेशन थोड़ा स्लो है, बी से एंट्री नहीं हो पा रही है। लाला का पिक निकाल लिया है, मुश्किल है बढ़ती हुई यहाँ पे थोड़ा सा डिफेंडिंग टीम के लिए। Last player standing. कवर अप किया है यहाँ पे टीम ने। Last round before the switch. और यहाँ हम अपने लास्ट राउंड की तरफ बढ़ते हुए, लास्ट राउंड है, स्वैप होगा इसके बाद। अगर यहाँ पे एक बार और डिफेंडर जीतती है तो काफी अच्छी लीड होगी, मुश्किल बहुत ज्यादा हो जाएगी। मगर 9-3 होता है तो कर्फ हो सकता है, जो उसको कोई नहीं मानता, दैट यूजलेस, लेकिन शायद शायद एक मौका बन जाएगा हमारी दूसरी टीम के पास कि वो कवर अप कर सके। पूरी टीम अच्छा खेल रही है, टी पे आते हुए एक बंदा AFK जहाँ तक मेरे को लगता है। यहाँ पे गिरीना AFK काफी अच्छा पिक निकाला है थोवा ने, मुश्किलें बढ़ती हुई। क्या ये लोग पिक निकाल पाएंगे,
क्या रिंग क्या जेट यहाँ पे एक और पिक ले पाएंगे। टुनटुन मौसी को भी निकाल लिया है। ए पे वॉकिंग किया जा रहा है क्योंकि ओमन ने अच्छी पोजीशन गेन कर लिया है। क्या अब ओमन पिक्स निकाल पाएंगे? स्पाइक डाउन ए। मुश्किलें बढ़ती हुई ओमन के लिए। एक और किल निकाला है ओमन ने। लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग। 1v2। Bunny XD has abandoned the match and will not respawn. Switching sides. बहुत ज्यादा मुश्किल है, बहुत ही ज्यादा मुश्किल है क्योंकि वहां से रीना भी एफके हो चुके हैं, बनी जा चुके हैं छोड़ के गेम को। अब देखने की बात ये होगी क्या टीम कुछ कर पाएगी। मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ चुकी हैं यहाँ पे। अब डिफेंडिंग टीम के लिए उनको डिफेंड करना है बहुत मुश्किल है। क्या यहाँ पे छोटा भीम किल निकाल पाएंगे? छोटा भीम वापस पीछे जाते हुए। बहुत बड़े किल निकाला यहाँ पे जोरो ने जोरो शोरों से किल निकाला प्लांट करते हुए। एएफके एंड बहुत बढ़िया। जहां तक मेरे को लग रहा है थ्रो नहीं है ये, मगर चलिए जो भी है जैसा टीम को अच्छा लगे। No prisoners. There. Planted. क्या जोरो का किल निकाल पाएंगे? वापस आ चुके हैं बनी। बनी के लिए मुश्किल है तो बहुत ज्यादा है, मगर कोशिश पूरी रहेगी। काफी अच्छा किल निकालते हुए खुद को बचाया। क्या ये? ओ, बहुत बेहतरीन क्लच के बहुत पास आके बनी थोड़ा सा चूक गए। सासुके ने अपनी टीम को वापस थोड़ी सी राहत दिलाई और मैच पॉइंट के लिए बढ़ गए हैं। अगर एक क्लच होता तो बहुत बेहतरीन क्लच हो जाता बनी के लिए। इट वॉज अ लिट क्लच। काफी अच्छा गेम दिखाया बनी ने। अपनी टीम की तरफ से पूरी की पूरी कोशिश कर रहे हैं, टीम को पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वापस से थोड़े बहुत पॉइंट्स निकाल पाए, लेकिन मुश्किलें बहुत ज्यादा। बनी जा चुके हैं यहाँ पे, मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ती हुई। शायद ये आखिरी राउंड हो जाएगा। काफी अच्छा किल निकाला है यहाँ पे टुनटुन मौसी ने। लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग। लास्ट प्लेयर एनिमी डाउन। बनी पे पुश करते हुए ऑन टारगेट। मौका नहीं देना चाहते हैं, रिवीलिंग एरिया। मगर जैसी सामने वाली टीम हरकत कर रही है ये मैच थ्रो होता हुआ लग रहा है। देखते हैं क्या करते हैं ये लोग। One enemy remaining. Spike down A.
क्या मैक्स बचा पाएंगे, क्या मैच को खत्म कर पाएंगे? जी हाँ, यहाँ पे मैच खत्म हो गया है। बहुत ही ज्यादा कोशिशें बहुत ज्यादा करी थी टीम ने, लेकिन बनी के जाने के बाद मैच यहाँ पे खत्म हो चुका है। जीत चुकी है टीम और बहुत ही बेहतरीन क्लच देखने को मिला है यहाँ पे लाला के द्वारा। जोरो बहुत ही शोरों से खेले, 5-17 क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन, मजा बांध दिया लड़कों ने। जी जी गाइस, जी जी तो क्लाउड 9 जीत चुका है। हाँ क्लाउड 9 ठीक है, हाँ। तो गाइज यहाँ पे फाइनली मैच खत्म हो चुका है, फाइनल हो चुका है खत्म। क्लाउड 9 ने दोनों मैचों को जीत के अपनी फाइनल को खत्म करके विन हो चुकी है और जीत चुके हैं यहाँ पे क्लाउड 9। द बॉयज के साथ मैच था, तो जिस टूर्नामेंट जिस कॉलेज की तरफ से टूर्नामेंट होता होता GECA और यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था कंप्यूटर साइंस एंड मैकेनिकल ब्रांच के द्वारा। और बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा मैं ऑफिशियल्स का जो थे, बातसुमी एंड बहुत सारे लोग, तो सभी लोगों का थैंक यू जो लोग भी स्ट्रीम पे है। और फाइनल्स में कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा मैं क्लाउड 9 को। तो आज की स्ट्रीम इतनी थी, होप आप सब लोगों को मज़ा आया होगा, इन्जॉय किया हो आप लोगों ने। सब लोग कॉन्ग्रेचुलेट कर सकते हैं, यहाँ पे कॉलेज में ई स्पोर्ट्स क्लब है क्या भाई रौनक भाई? मेरे को इस चीज़ों का थोड़ा सा आइडिया नहीं है। वांट अनदर टूर्नामेंट सून, बहुत जल्दी टूर्नामेंट और कराएंगे। और तो कंग्रेचुलेशन यार क्लाउड 9, बहुत ही बढ़िया, गाना भी आप लोगों के चल चुका है पीछे। इंजॉय करिए स्ट्रीम को सभी लोग, मिलते हैं अगले टूर्नामेंट में बहुत ही जल्द, और रेगुलर स्ट्रीमिंग भी स्टार्ट करेंगे इस चैनल पे। तो जो लोग भी जुड़े हैं नए, मैं बोलना चाहूंगा सब्सक्राइब करें और मदद करें यार सभी लोगों की, एक दूसरे की, और सब लोग सुखी रहे, खुशी रहे। बाय बाय। Hello. Got the mojo deal, we been trippin' like crazy. Play out the coupe at the light. Hello. Got the mojo deal, we been trippin' like crazy. Play out the coupe at the light.